वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो नैनो में क्या क्या काम हुआ है मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ। अभी सबसे पहले आप देखेंगे कि गाड़ी की सीट निकल चुकी है, सीट निकल के इधर पे रखी हुई है और अभी मैट निकलना बाकी है। तो आप पूरा प्रोसीजर देख लीजिए क्या क्या हो रहा है गाड़ी में। आपको पूरा एक एक चीज़ दिखाऊंगा मैं, गाड़ी का टीयर डाउन क्या क्या है सब चीज़ दिखाऊंगा। जो आपकी नैनो है ना, हाँ। वो काफी अच्छी है। मतलब जितनी भी नैनो आती है ना हमारे पास, पूरी एंड बैंड खराब ही गाड़ी रहती है। ये काफी अच्छी है बाकी गाड़ियों से। अरे थैंक यू। क्या होता है ना, जैसे हम लोग क्या करते हैं, जैसे कुछ खराब होता है तुरंत पहुंच जाते हैं सर्विस सेंटर, अरे ये खराब हो गया तुरंत तो चेंज करवाओ जब इसको। कोई लोग देखेंगे बाद में वाले बहुत रहेगी। मेन क्या है ना, डेली रनिंग वाली गाड़ी रहती है ना तो वो जनरली ठीक ही रहती है। हाँ वो तो है। अब आप इधर देख सकते हैं ये जो सीट का माउंट है ये निकल गया है। मस्त इधर पीछे बैठ कर ड्राइविंग करो, सामने की सीट की जरूरत ही नहीं है। इसमें से डायरेक्ट सीट खड़ी देने को होना है, हाँ वो विदाउट माउंट है ना। डायरेक्ट सीट देनी थी, माउंट के लेकिन वो भी अच्छा है बोलना। डायरेक्ट सीट कैसी वो बहुत हल्की रहती। अच्छा। लेकिन इस पे ब्रैकेट होने की वजह से कैसे सीट हलती नहीं है। ये जो सर है इनके पास भी जेनेक्स नैनो है। आप टाटा मोटर्स में काम करते हैं? टाटा मोटर्स। अच्छा, तो इनके पास भी नैनो है। अब इनका एक्सपीरियंस जान लीजिए कैसे, मतलब इनका एक्सपीरियंस है नैनो के साथ में। मेरे पास भी वाइट कलर की नैनो है, न्यू मॉडल, जिसकी डिक्की ओपन होती है और मैं उससे सेटिस्फाइड हूँ। आप कहाँ कहाँ तक लेके जाते थे नैनो को? मैं पूना गया हूँ, भंडारा जाता हूँ, अमरावती जाता हूँ, अच्छा अच्छा। इंडिया जाता हूँ, जहाँ पे भी जाता हूँ, जहाँ ट्रिप्स रहती है वहाँ पे जाता हूँ। सिटी में घूमता हूँ। इकोनॉमिकल है बहुत ज़्यादा, मतलब आसान है कहीं से भी एवरेज भी अच्छा मिलता है। एवरेज। 22 मुझे अभी फ़िलहाल 22 दे रही है। मैं अपना छत्तीसगढ़ में जो बिलासपुर है वहाँ से ये नागपुर आता हूँ, लगभग 500 किलोमीटर पड़ता है। 25 के आसपास देती है गाड़ी। देती है ना, डिपेंड्स है वो कैसी, मतलब आप चलाते हो चलाते हो, हाँ। नहीं, मैं कभी कभी इसको उसकी लिमिट तक पुश कर देता हूँ, मतलब 110 पे जाके स्पीड लिमिटर चालू होता है। मैं लगभग अब तक 80-90। हाँ, नहीं मैं 110 तक लेके गया हूँ 3-4 बार, मतलब अच्छे उससे लेके गया यार। स्टेबल लगती है, ऐसा नहीं लगता है। और मेन मतलब इसकी जो सीट्स है ना, हाँ। नॉर्मल है। जेनेक्स में उन्होंने बकेट वाले थे और कंफर्ट पड़ते हैं। अच्छा, हाँ नहीं वो तो जेनेक्स तो मेरे को बहुत अच्छी लगी। कितना पानी भरा था इसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं, कितना ज़बरदस्त दिख रहा है इसमें पानी। हवा की आवाज़ आ रही होगी क्योंकि इधर पे बहुत तेज़ हाई स्पीड फैन चल रहा है। माइक लगाया नहीं है मैंने। गेयर लीवर का माउंट भैया अभी खोल रहे हैं और इधर पे आप देखिए इसको खुलने के बाद में शायद मैट बाहर आ सकता है। इसके बाद में पूरा नीचे पे आपको पूरा वायरिंग का दिखेगा। आप इधर देख सकते हैं ये ट्रिम जो है सेंटर कंसोल वाली ट्रिम है और इसके नीचे आप देख सकते हैं ये मोबाइल चार्जिंग सॉकेट है। इसका वायर इधर है और वो वहाँ पे जो वायर है वहाँ से कनेक्ट होता है। ये सादी क्लिप रहती है। अच्छा। ये देखिए, ये डायरेक्ट निकलती है, तो इसकी जगह पे अपन वही लगा देंगे। हाँ वो ज़्यादा बेटर है। अपना मैट कहीं से फटा वटा तो नहीं है ना, मतलब? नहीं बराबर। बाप रे, इतना कचरा कैसे आ गया? पानी देखिए, यहाँ पे भी आया पानी। देखिए ना, गिला है ना। हाँ, बस सारा चालू हो गया आज। ये एक्सीलेटर पेडल है। एक्सीलेटर पैडल है। इसको निकालने के बाद ही कारपेट का वन साइड अपना निकलेगा। अच्छा, ये देखिए एक्सीलेटर पेडल, इसकी स्प्रिंग
ये ऐसा दिखता है। एक्सीलेटर पेडल पे अपने कोई रबर वो नहीं रहता है क्या? नहीं रहता है, ये देखिए पंप लगा हुआ है। देखिए इधर फंसा हुआ रहता है, ये ऊपर नीचे ऐसी होता है, अच्छा। कम ज़्यादा। वो कमजोर होंगे क्या पता ही। सही बात है। बाकी इसका ये जो अपना आर्म आर्म सब सही है? हाँ, बाकी सस्पेंशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब ओके है। और पानी भी मार के देखा, कुछ भी दिख रहा नहीं, पानी आ कैसे आ रहा है। वो मेरे ख्याल से वही चीज़ है, वो पानी थोड़ा बहुत घुसा है उसमें। इसका ये ट्रिम नया नहीं है क्या, मतलब जैसे बिल्कुल नया वाला है। हाँ मिलता है ना नया, अपने पास? एक बार मार्केट में देख लो, रिपेयर होता होगा, थ्रू करवा लो ना, थ्रू होता है ना, मेरे 800-900 रुपये का एक पड़ता है ना। हाँ ना, तो वो भी उसमें भी देखा मैंने, घुमा के ऐसे और दुकान पे लगा के वो थोड़ा सा ऐसा हो रहा है। हाँ, तो ये तो बहुत ज़्यादा ही हो रहा है। इसलिए मतलब बॉबल हो रही है वहाँ। हाँ, तो एक बार बिल्डिंग थ्रू करवा लो आप, पहले पूछ लो होता है क्या, क्योंकि होता है, हमने देखे ना, होता है, इंडिका का होता है, ये थ्रू किया है। ऐसी लाइनिंग आती है तो करने के बाद में वो मशीन रहती है, हाँ। उसको रोल आउट दिए रहते हैं, जो अंदर से बाहर से उसको पकड़ के चलते हैं, तो एकदम उसका जो आउट रहता है वो निकाल देते हैं। ये शायद इसके पहले कभी इन्होंने करवाया होगा। हाँ देखिए, इसमें व्हील बैलेंसिंग हुई है, ये वेटेड हाँ, लगा ये है। निशान दिख रहा है ना, फिर वो बिल्डिंग थ्रू करके उसको बैलेंस कर देंगे वो। तो उससे बॉबल नहीं होगा फिर? हाँ, मतलब वो सामने वाला आउट है, उसके चक्कर में हो रहा है। और ये भी करवाना, ये तो करवाना ही पड़ेगा, बहुत ज़्यादा ही है। बहुत ज़्यादा है। स्विच है, अच्छा, मतलब पैडल एकदम अंदर आपका जाने को नहीं होना करके उसके लिए स्विच दिया रहता है। इधर ये आप देख सकते हैं, ये है सीट बेल्ट का जो कपलर है, ये नीचे उधर मेन चैसी पे फिट रहता है इस नट के साथ में। तो आप इधर आप देख सकते हैं, इधर ये पूरा मैट निकल रहा है और पानी भी दिख रहा होगा आपको। ये मैट पूरा बाहर आ गया है, अंदर का सीन ऐसा दिखता है, ये देख सकते हैं। ये नैनो का पूरा ये हटाने के बाद में कैसा दिखता है मैट का। और ये शायद फ्यूल टैंक का है ना? फ्यूल टैंकर, फ्यूल टैंक का वो सेंसर एंसर पूरा उधर से लगा हुआ, आपको इधर से फ्यूल टैंक का दिखेगा। ये गियर नॉब का है और आप अंदर का देख सकते हैं अभी क्या कंडीशन है। इधर पे पूरी कीचड़ हो गई है और कीचड़ मतलब सूख गई है, इतना खतरनाक हुआ है। ये देखिए, ये पूरी कीचड़ सूख गई है, यहाँ पे भी पूरी कीचड़ भर चुकी है, मतलब बहुत बुरा हाल चल रहा है अभी गाड़ी के अंदर का। लेकिन ये है कि गाड़ी का जो अंदर का ये है बहुत अच्छी कंडीशन में, कहीं पे भी रस्टिंग नहीं दिख रही मेरे को। अभी इसको साफ़ करेंगे ना भैया? हाँ साफ करेंगे डेटॉल से। ये मूंगफली कहाँ से आ गई इसमें पता नहीं। अभी बकेट से पूरा पानी लाके इसको धोएंगे ना? थोड़ी देर थोड़ा ड्राई होने देते हैं, क्योंकि अंदर स्मेल आ रही है ना आपको। हाँ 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 हल्की हल्की, हाँ हाँ, थोड़ा उसको अपन जाने देते हैं। ठीक है, फिर 20-25 मिनट के बाद इसको अपन क्लीन करेंगे। ठीक। तो आप इधर देख सकते हैं मैट में से कितना सारा पानी बह रहा है, ये देखिए कितना सारा पानी मैट में से बह रहा है। ये सब थोड़ा सा पानी में घुसाने के चक्कर में हो गया। तो आप थोड़ा ध्यान रखिए कि गाड़ी कभी भी पूरे तरीके से वाटर प्रूफ नहीं होती है। अगर आपके डोर से नहीं आएगा पानी तो आपके ये साइड से पानी आ जाएगा। तो इसलिए उस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रख के गाड़ी चलाइए। अपन क्या करते हैं, कभी कभी गाड़ी को पानी से एकदम निकालते रहे, निकल जाएगी करके गाड़ी निकल तो जाती है, बाद में फिर गाड़ी का पूरा सामान निकाल के वापस ठीक करवाना पड़ता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। अभी गाड़ी का आगे का जो काम होगा मैं आपको दिखाता हूँ वो। जैसे कि आप इधर देख सकते हैं मूंगफली पत्नी कहाँ से आई है। ये फ्यूल टैंक का है, ये सेंसर लगा है, ये पूरा जाता है, ये वायरिंग यहाँ पे कनेक्ट होती है जाके पूरी डैशबोर्ड पे। और गाड़ी का अभी जो अंडर बॉडी है वो तो बहुत अच्छी कंडीशन में दिख रहा है, कोई मेरे को खराबी नहीं दिख रही है अंडर बॉडी में। अगर कुछ होगी तो मैं उसको टचअप करवा दूंगा, या जो जंग वंग लग रही होगी उसमें एंटी रस्ट करवा दूंगा।
तो अभी भैया इस मैट को बाहर पे निकाल के इस पे भैया क्या क्या है, ये सॉल्यूशन में क्या क्या है? इसके ना डेटॉल हाँ, प्लस एंटी लिक्विड है। एंटी इन्फेक्टेंट है क्या? अच्छा, तो और अब इसको डालने के बाद फिर क्या करेंगे? इसको फिर डालने के बाद थोड़ी देर ऐसे रहने देंगे। हाँ। फिर वॉशिंग लाइन पर ले जाके अच्छा, पूरा धोएंगे। प्रेशर वॉश। ये सूख जाता अगर ये नहीं होता तो? नहीं सूखता था, नहीं सूखता। होता है ना। तो अभी डिसइंफेक्टेंट लगाने के बाद 5 मिनट बाद भैया इसको यहाँ पे प्रेशर वॉश पे लेके आए हैं। अब ये जो शैम्पू है इसको लगाने के बाद में इधर से ये इसको प्रेशर वॉश से धोया जाएगा, तो इसमें जो स्मेल होगी वो पूरे तरीके से मिट जाएगी और एकदम फ्रेश फीलिंग आएगी इसमें। क्योंकि क्या हो गया, नीचे पे जो पैक रहने के कारण, बहुत दिन तक गीला रहने के कारण एक स्मेल आ जाती है, बहुत गंदी ओडोर आती है वो। तो इसीलिए जो है उस बैड ओडोर को हटाने के लिए ये प्रोसीजर किया जाता है। इसके बाद इसको प्रेशर वॉश से धोने के बाद में सुखाया जाएगा। एक बार अच्छे से धुलने के बाद में पूरा इसका मैल निकल जाएगा। जैसे कि आप उधर देख सकते, कीचड़ कीचड़ टाइप का जो था, जो इसके गाड़ी की पूरी लाइफ टाइम में लगा होगा, वो पूरा साफ हो जाएगा, एकदम नया टाइप का लगेगा अभी एकदम। उसके ऊपर से अपन 3-4 लेयर मैट डाल देंगे जिससे दोबारा गंदा ना हो, और नीचे के आप पूरा सीलेंट करवा देंगे जिससे कि नीचे से पानी ना घुसे। तो अभी ये धुलने के बाद इसको सुखाएंगे 2 से 3 दिन। तो अभी ये 2 से 3 दिन कम से कम सूखेगा। तो इसको कहाँ पे सुखाएंगे? सारे धूप में सुखाएंगे। मान लीजिए जैसे बारिश वारिश आती है तो वापस अंदर रख लेते हैं, मतलब रात को जाने से पहले हम अंदर ही रखते हैं इसको। अच्छा, तो अभी इसको रिंस होने के लिए यहाँ पे छोड़ दिया गया है। इसके बाद इसको अच्छे से पूरा फैला के सुखाया जाएगा धूप में। पहले अभी देखिए इसमें से कितना पानी गिर रहा है। साबुन से धोने के बाद में एकदम साफ हो गया है, जो कीचड़ ईचड़ और डस्ट वस्ट लगी थी पूरे निकल गए इसमें से। हमें वाला हाँ हाँ हाँ, जितनी भी 10 और बची होंगी ना, और निकलेंगी। तो अभी इसको फैला दिया जा रहा है धूप पे, जिससे कि अच्छे से ये सूख जाए। और अभी तेज़ धूप निकली अच्छी, तो उम्मीद है कि जल्दी सूखेगा। बस बारिश मत हो बीच में, बारिश ने तो पूरा कल्याण किया अभी गाड़ी का। खैर बारिश होना ज़रूरी भी है, नहीं तो सूखा पड़ जाएगा, अकाल पड़ जाएगा। एक बार गाड़ी के बिना चल सकता, बिना पानी के नहीं चल सकता। ये जो सुखाने के लिए डाला गया था, इसका यहाँ से पूरा पानी बहते हुए इस एंड पे आके रुक गया है। मतलब यहाँ से अब बहना चालू हो गया है, मतलब यहाँ तक का पूरा पोर्शन सूख गया। सिर्फ ये लास्ट का इतना पोर्शन गीला है। बाकी जैसे कि इधर भी देख सकते हैं, ये जो एंड वाले पोर्शन है सिर्फ ये गीले है, और यहाँ से आपको वाटर ड्रॉपलेट्स बाहर आते हुए दिख भी रहे होंगे। बाकी पूरा सूख गया है। तो ये देख के कितना अच्छा लग रहा है कि मतलब ये जो मैट है पूरा गीला था, अब सूख चुका है। कितना सही लग रहा है देख के। बारिश चालू हो गई थी करके भैया उसको अंदर लेके गए हैं मैट को, जिससे कि एक तो धूप भी निकली है, ऊपर से बारिश भी आ रही है। देखिए क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है। तो अभी भैया जो है गाड़ी के अंदर पे जो मिट्टी है इसको पूरा को साफ़ कर रहे हैं। इसके बाद वो लिक्विड सॉल्यूशन से इसको पूरा सॉफ्ट करेंगे अच्छे से। अभी कपड़े से सिंपली पोंछ दे रहे हैं जो गीला होगा, जो भी होगा। कितना सही लगता है अपनी गाड़ी को ऐसे साफ़ होते हुए देखने में। तो अंदर की धूल को साफ़ करने के लिए भैया हाई प्रेशर एयर डाल रहे हैं, और आप देख भी सकते हैं कि धूल के पार्टिकल्स आपको दिख रहे होंगे। भैया क्या साफ़ कर रहे हो अभी? किससे साफ़ कर रहे हो? सर डेटॉल से पूरा साफ करना है, मट्टी कीचड़ और सब। अच्छा,
क्या रस ना पकड़े आपका मट्टी रहने के बाद, अच्छा अच्छा, इसलिए डेटॉल से साफ कर दें। इसलिए डेटॉल से पूरा साफ कर देने। तो अभी भैया ने पूरा डेटॉल से अच्छे से साफ़ कर दिया। तो देखिए यहाँ पे कोई भी आपको मिट्टी का दाग वाग नहीं दिखेगा। कितना सही स्मेल कर रहा है डेटॉल, कितना साफ़ सुथरा लग रहा है देख के एकदम। मतलब कितना सेटिस्फाइंग है अपनी गाड़ी को ऐसे साफ़ होते देखना। अब भैया जो है इसको सूखे कपड़े से पोंछ दे रहे हैं, जिससे कि जो डेटॉल का साफ़ किया हुआ है वो पूरा अच्छे से पुछ जाए और एकदम मस्त चकाचक हो जाए। ये हो गई चकाचक हमारी नैनो। अब अंदर का पूरा साफ होने के बाद में भैया बाकी ट्रिम्स को भी साफ़ कर रहे हैं, जैसे कि बैटरी हो गई, सीट का ब्रैकेट हो गया और भी जो बाकी ट्रिम्स हैं। तो अभी भैया क्या कर रहे हैं, सारा सामान वापस गाड़ी में डाल दे रहे हैं। और क्योंकि अभी शाम हो चुकी है और इसको वापस कल जब वो सूख जाएगा कारपेट, तो कारपेट को बिछाने मतलब लगाने के बाद वापस फिट करने के बाद में फिर ये सब ट्रिम्स को वापस फिट करेंगे। अभी सारा सामान रख के गाड़ी को लॉक कर देंगे। तो अब मैं भी निकलता हूँ। आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। इसका थर्ड पार्ट भी आने वाला है, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चैनल सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। ख़त्म होता है। नैनो में क्या क्या हुआ आपने देखा कि मैट निकला, सीट ईट निकली, सब निकला, उसका ट्रिम जितने थे। उस मैट को धोने के बाद में शैम्पू से सुखा दिया गया है। अभी 2-3 दिन उसको सूखने में लगेगा क्योंकि बहुत मोटा कपड़ा है वो। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अपने घर जा रहा हूँ। मैं आऊँगा जब फिटिंग होने लगेगी गाड़ी की, तो मैं वो दिखाऊंगा कि फ़िटिंग कैसे होती है, क्या होती है, ये सब दिखाऊंगा। तब तक के लिए आप मेरे चैनल पे बने रहिए। कैसी लगी ये वीडियो ये बताना बिल्कुल ना भूलें। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, बहुत मेहनत लगती है ऐसी वीडियोस बनाने में। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, मेरे को बहुत अच्छा लगेगा। और जैसे ही मेरी वीडियोज़ अपलोड होंगी तुरंत आपको मिल जाएंगी। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। दिस इज़ ऋतिक दीक्षित साइनिंग ऑफ एंड हैव अ नाइस डे अहेड।